नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आशा करता हूँ सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आपका स्मार्टफोन में कुछ ऐसे सेटिंग्स जो कि आपको शायद पता नहीं होगा। तो चलिए जानते हैं क्या है वो चीज़। क्या आप आपका फ़ोन का साउंड इफ़ेक्ट को एडजस्ट कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल हो सकता है। इसके लिए आपको सेटिंग्स में कुछ सेटिंग्स करना पड़ेगा। तो ये जो सेटिंग्स है, ये सिर्फ अभी वीवो मोबाइल्स में ही अवेलेबल है। वीवो का सभी मोबाइल में अवेलेबल नहीं है, कुछ स्पेसिफिक मॉडल्स में ये फीचर्स अवेलेबल है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। और उससे पहले अगर आप इस चैनल में नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आगे नया वाला वीडियो आएगा तो आपको पता चल सकता है। और बेल वाला आइकन को प्रेस कीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कीजिए, ताकि नया वाला वीडियो आने से आपको पता चल जाए कि नया वाला फीचर्स आप जान सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ज़्यादा देरी नहीं करेंगे। तो उसके लिए आपको सबसे पहले फ़ोन के सेटिंग में जाना होगा। चलिए दोस्तों, चलते हैं सेटिंग्स में। तो यहाँ पर सेटिंग्स में चलते हैं। सेटिंग के जाने के बाद यहाँ पर साउंड है, साउंड में जाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स है, साउंड्स के रिलेटेड बहुत सारे फीचर्स है, मगर आज हम बात करेंगे जो स्पेसिफिक साउंड इफ़ेक्ट है और जो कि आप सेट करवा सकते हैं। अगर आपको सुनने की थोड़ी तकलीफ़ हो रहा है या फिर आपको स्लो साउंड आ रहा है, देखिए दोस्तों, क्या होता है कि जिस टाइम इंसान पैदा होने से लेकर एज तक, ज़्यादा बुज़ुर्ग लोग भी अभी स्मार्टफ़ोन यूज़ कर रहे हैं, तो उनको थोड़ा साउंड की तकलीफ़ होता है। देखिए छोटे बच्चे का साउंड का लेवल जो है वो बहुत ही हाई है, तो वो स्लो साउंड भी सुन सकते हैं। वो एज के डिफरेंस के बाद आपका सुनने की शक्ति थोड़ी थोड़ी कमज़ोर हो जाती है। तो इस तरह का फीचर्स लाया है वीवो मोबाइल ने, जो कि और दूसरे कोई भी ब्रांड में अवेलेबल नहीं है। अगर है तो प्लीज़ कमेंट में बताइए। तो चलिए चलते हैं दोस्तों, आपको बताते हैं। तो सेटिंग में जाकर साउंड में यहाँ पर देखिए ईयर कस्टमाइज साउंड इफ़ेक्ट से यहाँ पर जाएंगे। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर इसको ऑन करना पड़ेगा। ऑन करने के बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, अंडर 30 ईयर्स ओल्ड, 30 to 60 ईयर्स ओल्ड, एडव 60 ईयर्स, और यहाँ पर भी आर्ट कस्टम करवा सकते हैं। तो यहाँ से आपका जो साउंड का लेवल है वो करवा सकते हैं, कितना फास्ट चलेगा या फिर लो चलेगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पर 30 to 60 ईयर्स है। यहाँ पर सेटिंग्स भी है, लेफ्ट में कितना सुनेगा और राइट में कितना सुनेगा। प्ले विथ ओरिजिनल साउंड। दोस्तों, ये स्क्रीन रिकॉर्ड के बाद हो रहा है, इसीलिए अभी साउंड शायद आपको नहीं सुनाई देगा, क्योंकि यहाँ पर माइक लगा हुआ है। ठीक है दोस्तों, यहाँ से आप चेक करवा सकते हैं। और अगर आपका उम्र 30 साल से 60 साल के अंदर है तो यहाँ पर 30 to 60 में रख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आडब 60 ईयर ओल्ड, तो यहाँ पर आप सेट करवा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अभी क्या करते हैं, अभी थोड़ा हम माइक को निकाल लेते हैं ताकि आपको पता चल जाए। यहाँ पर ईयरफोन डालने के बाद ही आपको पता चल जाएगा, साउंड इफ़ेक्ट आप उसको सुन सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से आप जिस एज लिमिट के हैं आप उसी एज लिमिट में आप ईयरफोन के साउंड को एडजस्ट करवा सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर लिखा हुआ है कस्टमाइज साउंड प्रोफाइल बेस्ड ऑन योर हियरिंग कैपेबिलिटी एंड यूज सच प्रोफाइल ड्यूरिंग म्यूजिक और वीडियो प्लेबैक ओनली वैलिड इन हेडसेट मोड। यानी कि ये वाला जो फीचर्स है वो सिर्फ
और सिर्फ आपका ईयरफोन में ही सपोर्ट करेगा, रिसीवर में या फिर स्पीकर में साउंड नहीं सपोर्ट करेगा। ये वाला फीचर आपके लिए, आप इस फीचर्स को इस्तेमाल करने के लिए आप ईयरफोन प्लग इन करना पड़ेगा। आशा करता हूँ दोस्तों ये वाला वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस तरह का टेक्निकल वीडियोस को देखने के लिए और जानकारी जानने के लिए। चलते हैं, नमस्कार, जय जगन्नाथ।